तो फाइनली अब मैं आ चुका हूँ KLCC में। आज थोड़ा सा बारिश हुआ है तो बारिश की वजह से इतना ज़्यादा भीड़ नहीं लगा हुआ है, वरना काफ़ी सारा लोगों का भीड़ लगा रहता है। थोड़ी देर में शाम होने वाला है, उसके बाद यहाँ पे बहुत सारा लोगों का भीड़ लगा रहेगा और तब होगा शुरू असली शो टाइम। अभी दिन का उजाला ही है, इसीलिए अभी ऐसा ही सिंपली चल रहा है यहाँ पे। जब रात होगा तब होगा शुरू शो का टाइम।